हेलो दोस्तों, जितेंद्र स्टैंड एम्पलीफायर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये आज की वीडियो है इसका साउंड टेस्ट के बारे में। पहले भी मैंने इसके बारे में वीडियो बनाया था और साउंड टेस्ट मैंने करके नहीं दिखाया, तो इस वीडियो में मैं थोड़ा साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा दोस्तों। और साउंड टेस्ट से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और साउंड टेस्ट से पहले मैं थोड़ा इसके बारे में थोड़ा आपको जानकारी दे दूँ। ये देखिए मेरा 200 वाट का सेट है दोस्तों, ये आप देख सकते हो। और मैं ये पावर सप्लाई से चला रहा हूँ। ये 10 एम्पेयर का पावर सप्लाई है 012। और इसका कनेक्शन के बारे में दोस्तों आप देख लो, ये देखिए कनेक्शन। ये मेरे पास बैटरी नहीं था तो मैंने पावर सप्लाई से चला के दिखाया, आप बैटरी से भी चला सकते हो उसको। तो चलो दोस्तों अब चलते हैं इसका साउंड टेस्ट में। इसका साउंड टेस्ट आपको सुना दिया है। आप मुझे कमेंट में बता सकते हो कि आपको इसका साउंड कैसा लगा। दोस्तों मैं अपनी राय बताऊं तो मुझे इसका साउंड बहुत ज़बरदस्त लगा दोस्तों, क्योंकि मैंने काफ़ी एम्पलीफायर यूज़ किया है और बोर्ड सारे यूज़ किए हैं, तो मुझे साउंड का थोड़ा डिफरेंस पता चल जाता है दोस्तों। तो माइक में तो प्रॉपर इसका आवाज़ पता नहीं चलता है कि इसका बेस रिकॉर्ड नहीं हो पाता सही से, लेकिन बहुत काफ़ी दमदार साउंड है दोस्तों। यदि ये आपको एम्पलीफायर चाहिए तो मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।